काली मिर्च के औषधीय गुण का असर सर्दी खांसी पर सकारात्मक रूप से पड़ सकता है। इसके इस्तेमाल से समस्या का निदान किया जा सकता है। इस संबंध में किए गए एक मेडिकल रिसर्च के मुताबिक काली मिर्च खांसी सर्दी के लिए फोक मेडिसिन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐसा कहा जाता है कि इसमें पाइपरेन नामक कंपाउंड होता है जो सर्दी खांसी की समस्या से छुटकारा दिला सकता है। साथ ही ये गले में खराश की समस्या भी खत्म कर सकता है।